वीरों, हमारे देश का 13 किलो का संविधान है। जिंदगी में आगे बढ़ना है, कुछ पढ़ो या मत पढ़ो, लेकिन आप अपने भारत देश का संविधान जरूर पढ़ो। और जिस दिन संविधान पढ़ोगे उस दिन अपने जीवन के जीने का अधिकार आपको मिल जाएगा। आपको एक शैली मिलेगी से जिंदगी आपकी बदल जाएगी। संविधान देश का ग्रंथ है और देश का रक्षक भी। जय माता कल्याणी की, जय माँ भैरवा की रानी की, जय माँ भैरवा।